नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोजाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। नंबर 1, अगर आप कफ और खांसी से परेशान हैं तो दूध में हल्दी मिलाकर पीना फायदेमंद है। हल्दी का एंटीबैक्टीरियल गुण इससे आराम दिलाता है। सुबह गर्म दूध पीने से कफ दूर होता है। ध्यान रखें, दूध को फीका ही पिए। इसमें शहद और थोड़ी हल्दी मिलाकर पी सकते हैं। इससे कफ और खांसी की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। इससे सेहत भी अच्छी रहेगी। नंबर 2, कफ वाली खांसी के लिए काली मिर्च को देसी घी में मिलाकर खाएं। काली मिर्च के पाउडर को घी के साथ भून ले। इस मिश्रण को दिन में 3 से 4 बार खाएं। ये सबसे कारगर आयुर्वेदिक उपाय है। इससे खांसी और कफ दोनों समाप्त हो जाएंगे। इसे दूध में मिलाकर भी पिया जा सकता है। खांसी में राहत मिलेगी, साथ ही साथ इन परेशानियों से छुटकारा मिल जाएगा। नंबर 3, अदरक, काली मिर्च और तुलसी की पत्तियों को एक साथ उबालकर गाढ़ा बनाएं और इसका सेवन करें। ये आयुर्वेदिक उपाय कफ वाली खांसी में सबसे कारगर उपाय माना जाता है। इससे कफ और खांसी दोनों समस्या दूर हो जाती है। साथ ही साथ इससे इंसान के शरीर में एनर्जी आती है और इंसान खुद को ऊर्जावान महसूस करता है।